قصہ مختصر ہے کہ ایک انسان 100 بار 1000 بار لاکھ بار سبحان اللہ الحمدللہ کا ورد کرے اور دوسرا کہے کہ اللہ ہزاروں بار تیرے لیے سبحان اللہ، اللہ تیری جتنی مخلوق ہے اتنی بار اس کی تعداد کے برابر تیرے لیے الحمدللہ۔ تو اللہ فرماتا ہے صرف زبان کی حد تک نہیں، صرف دانے پھیرنے کی تسبیح کی حد تک نہیں، صرف ایک تعداد وظیفہ پورا کرنے کی حد تک نہیں، بلکہ زبان حال سے بھی بائی ڈوئنگ بائی پریکٹیکل سبحان اللہ کو، یعنی اللہ کے مصائب پر دی جانے والی پہنچنے والی تکالیف پر ایسے نہ گھبرا جاؤ کہ وہ جو تم خوشیوں میں سبحان اللہ الحمدللہ کے ترانے پڑھتے تھے وہ اب رک جائیں، ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ زبان حال زبان قال دونوں سے الحمدللہ، صرف کہنے کی حد تک نہیں عمل سے بھی الحمدللہ۔ یہ انشاءاللہ پھر جب ہم آیات پڑھتے ہیں تو ڈیٹیل سے اسے سمجھتے ہیں۔ آگے کی آیات میں دیکھیں، تمہید پہلی آیت، پھر حکم دیا جا رہا ہے کہ تم بھی زبان قال سے بھی اپنی زبان سے بھی دل سے بھی عمل سے بھی اللہ کی تسبیح بیان کرو، اور پھر دوسری چیز جو بیان کی جا رہی ہے وہ یہ مثال سے، سبحان اللہ، دیکھیں ایگزامپلس کے ذریعے انسان کے سمجھنے کی صلاحیت اور اچھی ہو جاتی ہے۔ آپ کوئی ایک فارمولہ جب اچھی طرح سمجھ لیں اور پھر اس کی ایگزامپل پریکٹیکل ایگزامپل جو پہلے ایک سالوڈ ہے وہ آپ کو دکھایا جائے تو پھر بات بھولتے نہیں۔ اس کے لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جو ایگزامپلس دیں جو مثالیں دیں وہ اللہ نے پہلے قوم موسیٰ کی دی، سبحان اللہ، بنی اسرائیل، پھر بنی اسرائیل ہی ہے قوم عیسیٰ، اس کے بعد امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ایسی مثال کہ آخری مثال پیش کرتی۔ یہ انشاءاللہ ہمارے اسی جو آیت 1 سے آیت 9 تک ہم پڑھتے ہیں یہ اس حصے کا تعارف ہے۔ اب سورہ شروع کیجئے، انشاءاللہ سمجھ آئے گا۔ ایک اجمالی خاکہ ذہن میں ہو تو سمجھنا آسان ہوتا ہے۔ اب تسبیح میں جو چیز آپ دیکھیں کہ اللہ کیسے فرماتا ہے، سبح للہ، تسبیح کرتی ہے اللہ کی، سبحا، سبحا یس باہو سے ہے، سبحا یس باہو، اس کا مطلب ہوتا ہے اصل میں لفظی اور لغوی مطلب ہے تیرنا، تیرنا، تیرنا۔ اچھا یہ تو میں آپ کو بتاتی ہوں کہ اس سے مراد تسبیح کیوں لی جاتی ہے۔ اگر آپ تیرنا کا لفظ دیکھیں جیسے آپ حیران ہو رہی ہیں تو آپ کی حیرت ختم ہو جائے، پہلے آپ نے تیرنا پڑھا ہے کہیں۔ والنازعات غرقا والناشطات نشطا والسابحات سبحا، ٹھیک ہے، تو والسابحات سبحا تیرنے والے فرشتوں کی قسم ہے جو فضاؤں میں تیرتے ہیں۔ تیرنا کیا ہوتا ہے؟ سطح پر کسی چیز کا رہنا، جیسے جو پانی میں تیر رہا ہوتا ہے سطح پر ہو تو تیر رہا ہے، نیچے ہو جائے تو یا تو غوطہ لگایا یا ڈوب گیا۔ پانی پر جو چیز ہوتی ہے سطح پر وہ تیرنا ہوتا ہے، اور اسی طرح فرشتوں کے حوالے سے اللہ فرماتا ہے وَكُلُّ فِي فَلَكٍ يَسْبَحُونَ، کہ وہ فضاؤں میں تیر رہے ہیں، یعنی اسی طرح ہوتا ہے جیسے تیرتے ہوئے، بالکل ایسے پر جو ہیں ان کے پروں کا بھی ذکر آتا ہے، تو تیرنا ہو گیا، اڑنا تیرنا یہ ان کا ہے صفت۔ تو یہ جو تسبیح ہے نا، یعنی جب اس کو لفظی مطلب اور لغوی مطلب ہے تیرنا، کسی چیز کا سطح پر رہنا، تو اللہ کی تسبیح سے کیا مراد ہوا؟ گویا اللہ کی جو سطح ہے، یعنی گویا اللہ کی جو شان ہے، اللہ کا جو مقام ہے، اس پر اللہ کو رکھنا، یہ اللہ کی تسبیح ہے۔ اللہ کا شان، اللہ کا مقام بلند ہے، تو اللہ کو ہر عیب سے، ہر نقص سے، ہر خامی سے، ہر محتاجگی سے، ہر احتیاج نہیں، تشبیہ نہیں ہے، یہ ایک لفظ ہے سابحا یسبہ، اس کا مطلب ہے تیرنا۔ تو تسبیح اللہ کے لیے تیرنا کیسے ہوا؟ یعنی جو اللہ کا مقام ہے اس پر اللہ کو رکھنا۔ جو چیز پانی پر ہوتی ہے وہی تیر رہی ہوتی ہے نا، جو پانی کے اوپر ہوگی وہی تیر رہی ہوگی، نیچے تو ڈوب جائے گی۔ فرشتے تیر رہے ہیں اپنی جو ان کا فضا ہے، جو ان کی جگہ ہے، اللہ کا تیرنا کہاں ہے؟ اللہ کا مقام۔ تو تسبیح گویا اللہ کو اس کے مقام پر رکھنا، یہ تسبیح نہیں ہے، یہ لفظی مطلب کی اللہ کے ساتھ آپ نے میچنگ کی، کہ تسبیح کا لفظ، ہاں، کہ تسبیح اللہ کی کیسے ہو سکتی ہے؟ اللہ کا تیرنا کیا مطلب؟ اللہ کو اس کے مقام پر رکھنا۔
یہ ہے تسبیح اللہ کی. تو اللہ کے لیے تسبیح کرنا زبان حال سے بھی زبان قال سے بھی, اور مخلوق کیسے کرتی ہے؟ اچھا یہاں پر آپ غور کریں نا, یہاں پر ایک لفظ ہے ما فی السماوات و ما فی الارض, اس کا جواب میں نے آپ سے لینا ہے. ما اور من میں کیا فرق ہے؟ ما کا مطلب ہے جو, اور من جس, ایسے ہوتا ہے نا عام طور پر. تو اس میں ڈفرینس کیا ہے؟ جبکہ دونوں ایک دوسرے کے معنی میں بھی استعمال ہوتے ہیں. جس بھی تو جو ہوا نا, ہم نے سورہ کافرون اور مختلف صورتوں میں سورۃ اللیل میں یہ پڑھ چکے ہیں ما اور من میں فرق. اچھا اس میں یہ ہے کہ ما ہوتا ہے غیر ذوی العقول کے لیے, غیر جاندار کے لیے, نان لیونگ تھنگس کے لیے ما, اور من لیونگ تھنگس کے لیے, ذوی العقول کے لیے, جاندار کے لیے. یہ ما اور من میں فرق ہے. اچھا یہاں پر ایک پہلے میں ٹرم یوز کر رہی ہوں, آپ اس پر غور کریں, برسبیل تنزل. یہ لفظ ہے برسبیل تنزل, یہ کہا جاتا ہے کہ ایک ایسی بات کرنا کہ باقی چیزیں اس میں آٹومیٹیکلی آ جائیں. جیسے اب اللہ نے یہاں پر کہا ہے کہ غیر جاندار ما, تمام چیزیں غیر ذوی العقول نان لیونگ تھنگز بھی اللہ کی تسبیح کرتی ہیں. تو کیا سمجھ آیا کہ ذوی العقول تو بالاولا کریں گے؟ جب بے جان چیز بھی اللہ کی تسبیح کر رہی ہے تو جاندار جو مخلوق ہے وہ تو پہلے ہی تسبیح کر رہی ہو. ذوی العقول لیونگ تھنگز, جاندار. جو جب اللہ فرماتا ہے ما, جو چیز بھی, یعنی جو لفظ اللہ نے ما کا استعمال کیا ہے نا, یہ غیر ذوی العقول کے لیے. ما کا لفظ اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتا ہے کہ جو ایون نان لیونگ تھنگس ہیں, جو غیر جاندار ہیں, وہ بھی اس کی تسبیح کر رہی ہیں. تو کیا سمجھ آیا کہ جب غیر جاندار کر رہی ہیں تو جاندار تو پہلے ہی کرتی ہوں گی, ان کی تو زیادہ شان ہے نا, ان کو تو زیادہ سمجھ ہے نا, وہ تو حکم سنتے اور کرتے بھی ہیں نا. اور جہاں تک رہا سوال کہ یہ پھر غیر جاندار کیسے کرتے ہیں, تو ان کا اس بات تو ہے, باقی کیفیت کے معاملے میں ہم نہیں سمجھ سکتے. خود اللہ نے فرما دیا سورہ بنی اسرائیل میں, وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا يُسَبِّحُ بِحَمْدِهِ وَلَٰكِن لَّا تَفْقَهُونَ تَسْبِيحَهُمْ. ہر چیز اللہ کی تسبیح کرتی ہے لیکن تم اس کی تسبیح کرنا سمجھ نہیں سکتے. وَلَٰكِن لَّا تَفْقَهُونَ, لَا تَفْقَهُونَ تَسْبِيحَهُمْ, ان کی تسبیح کا انداز, طریقہ, کیفیت تمہیں نہیں معلوم, تم نہیں سمجھ سکتے. وہ اپنی کیفیت سے کرتی ہے, اپنے زبان حال سے کرتے ہیں, یا وہ اپنی زبان سے کرتے ہیں, کیسے کرتے ہیں یہ اللہ ہی جانتا ہے. تو ہمیں اس میں سبق دیا جا رہا ہے کہ جب ایون نان لیونگ تھنگس, جب غیر ذوی العقول, غیر جاندار بھی تسبیح کرتے ہیں, اور تو بالاولا جو جاندار مخلوق ہے جیسے فرشتوں کا ہے کہ وہ اللہ کی تسبیح کرتے ہیں, اور ایون اپنی ڈیوٹیز میں بھی ان کی تسبیح نہیں رکتی. کعبہ المشرفہ سے بیت المعمور تک فرشتے اس کی حمد, اس کی تسبیح میں ہیں کہ کوئی جگہ خالی نہیں ہے. تو اللہ کی تسبیح کس حد تک ہو رہی ہے؟ وہو العزیز الحکیم, وہ نہایت غالب اور حکمت والا ہے. اب یہ دیکھیں, یہاں بھی تھوڑا رکیے, غور کیجئے کہ اللہ کی صفت ہے العزیز, اسی کے ساتھ اکثر العزیز کے ساتھ الحکیم ہی آتا ہے. یعنی العزیز کے ساتھ آپ البصیر نہیں پائیں گی, العزیز کے ساتھ آپ القدیر نہیں پائیں گی, العزیز کے ساتھ کوئی اور اسم, کوئی اور صفت نہیں. ان کی میچنگ کیوں؟ اگر ہم غور کریں, العزیز یہ غلبہ یعنی اختیارات سب سے زیادہ. عام طور پر جس کے پاس بھی تھوڑے سے بھی اختیار زیادہ ہو نا دوسروں سے, اس میں سرکشی آ جاتی ہے, بغاوت آ جاتی ہے, ظلم زیادتی آ جاتی ہے. ایسے ہے نا, جہاں دلی رجحان ہو وہاں مہربان, اور جن سے مزاج نہ بنتے ہوں ان سے مطلب سب کچھ, انصاف کے سارے تقاضے انہی پر. اور پھر ہوتا کیا ہے, فساد فی الارض رونما ہوتا ہے, کسی کا حق کھانا, کسی کا ظلم کرنا. لیکن اللہ اگرچہ تمام مخلوقات میں سب سے زیادہ با اختیار ہے, سب پر غالب ہے, کوئی اس پر نہیں ہے, لیکن اس کا غلبہ, اس کی اختیارات حکمت کے ساتھ ہیں. الحکیم, وہ پتہ ہے کس کو, وہ جانتا ہے کہ کس کو کتنا دینا ہے, کس کو تھوڑا دینا اس کے لیے ایون فائدہ مند ہے, کس کو زیادہ دینا اس کے لیے فائدہ مند ہے. تو یہ صرف اللہ ہے جو غلبے کے ساتھ حکیم بھی ہے. وگرنہ آپ دیکھ لیں, جہاں بھی آپ اس چیز کو ذہن میں رکھیں, جس کے پاس بھی آپ کو تھوڑے اختیار, تھوڑی دولت, تھوڑے سورسز,
थोड़ा ओहदा कुछ भी किसी के पास ज़्यादा आता है ना, वो उसका नाजायज़ ही इस्तेमाल करता है। दौलत अक्सर बर्बाद ही करती है। कारून की, फिरौन की मिसाल सामने है। इन्ना कारून काना मिन कौम मूसा, जिसकी चाब खजाने इतने थे कि इन्ना मफातिहु लतनू बिलउस्बा उलिल कुव्वा, उसके ख़जाने की चाबियाँ एक लश्कर था उठाने के लिए, सवारियों का ख़जाने की सिर्फ चाबियों के उठाने के लिए एक लश्कर था उठाने वाला। जो लोग देखते थे वो हसरत करते थे कि इतनी दौलत कि उनके तालों की चाबियाँ उठाने के लिए भी ग्रुप्स हैं सवारियों के, ऊँटों के, घोड़ों के, जो सिर्फ वो ख़जाने की चाबियाँ कैरी करते थे। इतने ख़जाने किस कदर होंगे जिसकी चाबियाँ मतलब एक रिंग में नहीं समो सकती, मतलब एक जानवर लश्कर सवारियों के लश्कर, एक भी अगर सवार हो तो कितनी चाबियां तो वो भी कैरी कर सकते। बिल्कुल, लश्कर मतलब अनलिमिटेड, कितने हैं तादाद को नहीं गिना जा सकता लश्कर में। लश्कर का लफ्ज़ खुद समझा देता है कि वो क्या होगा। तो सिर्फ अल्लाह है कि उसके इख्तियारात सबसे ज़्यादा हैं, मगर वो अल-हकीम है, हिकमत वाला है, और वो हिकमत से ही, लोगों के फ़ायदे से ही, मसलिहत से ही काम करता है। किसी पर जुल्म, किसी पर ज़र्रा बराबर ज़्यादती नहीं करता। अब यहाँ पर हर एक चीज़, इवन ख़ास तौर पर माफ़ी समावात व माफ़ी अर्ज़, गैर जानदार और जानदार का ज़िक्र करने के बाद, गैर जानदार का ज़िक्र किया तो जानदार तो ऑटोमेटिकली आ गए, और जमादात का भी साबित है। जैसे हमने पहले भी मैंने आयत आपको सुनाई थी कि दाऊद अलैहिस्सलाम जब अल्लाह की तस्बीह, अल्लाह का कलाम पढ़ते, अल्लाह की तस्बीह करते, इन्ना सखरनल जिबाल माहु युसब्बिहना वत्तैर, परिंदे और जानदारों में से मिसाल दी, परिंदे और नॉन लिविंग में से मिसाल दी पहाड़ों की, जमादात सवाबित, ये चीज़ें भी दाऊद अलैहिस्सलाम के साथ अल्लाह की तस्बीह करती। आज भी जब आप कभी सुबह के टाइम में ये मंज़र आप कर सकती हैं कि कुरान करीम उठाइए, खुली फिज़ा में बैठिए और तिलावत कुरान शुरू कर दीजिए, आपको ऐसा महसूस होगा जैसे हर तरफ खामोशी हो गई है और आपके साथ हर चीज़ उस कलाम को सुन रही है। मुझे तो ये मुशाहिदा अल्हम्दुलिल्लाह हुआ है, तो आप ये मुशाहिदा कर सकते हैं कि ना, आपको भी हुआ होगा कि जब कभी स्पेशली जब आप ऊँची आवाज़ से पढ़ते हैं तो वह ऐसा होता है कि हर एक चीज़ मतलब एक फ़िज़ा में भी सुकून आ जाता है। ऐसे है, और ये जी, और ये पता है ख़ास क्यों भी होता है, गुनाह कम होते हैं उस वक़्त हमारे, बचपन से जब हम ये बात देखते हैं ना, इस तरह के मतलब मुशाहिदात अहले इल्म को ही नसीब होते हैं। और जब इंसान ख़ास तौर पर मासी गुनाहों से दूर होता है, इमाम मालिक, फिर अब वो ऐसे मुशाहिदात इंसान को नज़र भी आते हैं। इमाम मालिक का नाम आपने सुना होगा, उन्होंने अपने उस्ताद वकी से पूछा, कहा कि मैं जब भी पढ़ता हूँ, याद करता हूँ तो अक्सर चीज़ें भूल जाती हैं। शकौतु इला वकीन सुअ हिफ्ज़ी, वो कहते हैं मैंने अपने बुरे हाफ़िज़े की अपने उस्ताद वकी से शिकायत की, तो फ़ाउसानी बितरकिल मासी, उन्होंने मुझे गुनाहों को छोड़ने की वसीयत की और कहा कि फ़इन्नल इल्म फ़ज़लुम मिन इलाही, इल्म अल्लाह का फ़ज़ल है, व फ़ज़लुल्लाही ला युतिल मासी, अल्लाह का फ़ज़ल नाफ़रमानों को नहीं मिलता। एक तरफ हम गुनाह कर रहे हों और सोचें कि वो हमारे दिलों में, हमारे जहन में, कुछ भी अगर आपकी कुछ भी छोटा बड़ा कोई भी आपकी चीटिंग चल रही है वो अल्लाह से हिडन तो नहीं है, तो सबसे पहले अच्छा इल्म में, जहानत में, यादाश्त पर, मेमोरी पर सबसे पहले असरअंदाज होता है, और फिर औलाद पर भी। ये भी एक कानून कुदरत है, कुछ भी बुरा कर रहे हो औलाद की शक्ल में वो नज़र आता है। ये अलल इतलाक 100% तो नहीं है, लेकिन इसको आप 98% ज़रूर इसको कर सकते हैं। एक्सेप्शनल केसेस अलग हैं, जैसे नूह अलैहिस्सलाम का बेटा, वो तो एक अल्लाह के मौजज़े, अल्लाह की हिकमतें, आने वाले लोगों के लिए इबरत, बिल्कुल वो अलग हैं, लेकिन मतलब ऑलमोस्ट ज़्यादातर यही कानून है। वो भी ये मिसाल देने के लिए, बिल्कुल इबरत, बिल्कुल बिल्कुल इबरत। और ये भी कि बाप नबी भी हो तो नाफरमान बेटे को नहीं बचा सकता, ये कितना बड़ा पैगाम है।
इसी तरह के आपके ऊपर हाकिम किसी का खामन जितना मतलब बदकार या जो आज का माहौल है जैसा भी हो, अगर कोई अपने ईमान की और आमाल की हिफाजत करती है तो उसके सामने आसिया की मिसाल है। सुभान अल्लाह, आसिया इमरातु फिरौन, फिरौन की बीवी, कि जब उसने कहा था रब्बी बनी ली इंदा का बैतन फिल जन्ना वनजीनी मिन फिरौन वअमली वनजीनी मिन अलकौम अज़्ज़ालिमीन। अल्लाह सुभानहु व तआला हर चीज़ की मिसाल देने के बाद फरमाता है या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए ईमान वालो, लिमा तकूलून, तुम वो क्यों कहते हो, माला तफालून, जो तुम करते नहीं। अब इसको अगर हम सादा लफ्ज़ों में देखें ना, पीछे की ख़ास तौर पर पीछे की आयत की रोशनी में देखें, तमहीद की पहली गुज़श्ता आयत की रोशनी में देखें, तो अल्लाह क्या फरमाता है, करते तो तस्बीह हो लेकिन आमाल से तो ना शुक्रपन ही टपकता है। तो ये इसकी इस तरह इसको समझा जा सकता है। और अगली आयत पढ़ें, फिर मज़ीद और भी इंशाल्लाह इसके आपको पॉइंट्स आश्कार होंगे। आगे बताया जा रहा है एक असूल, अल्लाह की नाराज़गी का असूल। डर लगता है ना अल्लाह की नाराज़गी से, कहीं अल्लाह नाराज़ ना हो जाए। तो देखें किस चीज़ से अल्लाह नाराज़ होता है। काबूरा, बहुत बड़ा है, सबसे बड़ी अल्लाह की नाराज़गी पता है कहाँ, काबूरा अकबर से, अकबर सबसे बड़ा और काबूरा बड़ा, ये चीज़ अल्लाह के यहाँ अल्लाह को बहुत ही नाराज़ करने वाली, बड़ा गुनाह है। मक़ता गुनाह के लिहाज से या सज़ा के लिहाज से या नाराज़गी के लिहाज से, अल्फाज तब्दील हैं लेकिन बिल्कुल अकबर उसका इसम तफजील हो गया। नेक्स्ट उसकी फॉर्म का बुरा बड़ा है, मक़तन नाराज़गी के लिहाज से, गुनाह के लिहाज से, इंदल्लाह अल्लाह के यहाँ क्या चीज़ वो आगे है, काबूरा इट्सेल्फ नहीं, बिल्कुल अन ये के तकूलू, तुम कहो, माला तफ़ालून, जो तुम करते नहीं। आम तौर पर इस आयत की रोशनी में बहनें सवाल करती हैं कि एक काम हम खुद नहीं कर रहे, क्या उसकी दूसरों को भी दावत ना दें, क्योंकि अल्लाह तो इससे नाराज़ होता है कि तुम खुद नहीं करते दूसरों को कह रहे हो। इसे मफहूम निकलता है, इसे मफहूम निकलता है, क्योंकि देखें दाई दावत देने वाला मुबल्लिग मुबल्लिगा जब खुद अमल ना करे तो दूसरों का दिल बदज़नी होता है, इस्लाम की भी बदनामी है, दीन की भी बदनामी है, कहेंगे इनका अपना तो ये हाल है। इसीलिए तो अज़वाज मुतहरात के किरदार को ख़ास किरदार ठहराया गया कि या निसा नबीज लस्तुन्ना का अहद मिन निसा, तुम आम औरतों की तरह नहीं हो, तुम पर तकवा, तुम पर नेकियां ज़्यादा वाजिब हैं। अगर कोई काम किसी और के लिए मतलब गुनाह ना भी हो तो तुम्हारे लिए वो हो सकता है, क्योंकि तुम मिसाल हो, क्योंकि तुम रोल मॉडल हो। तो इसीलिए और ख़ास तौर पर जब दाई खुद अमल करके बात करता है तो उसकी बात में तासीर भी होती है, फिर लोग इंस्पायर जल्दी होते हैं। मकसद क्या होता है, लोगों को कन्विंस करना, लोगों को लाना, लेकिन अगर आप कह कुछ रहे हैं कर कुछ रहे हैं फिर लोग बदज़नी होंगे, तो ये चीज़ अल्लाह के यहाँ वाकई अल्लाह को बहुत सख्त नाराज़ करने वाली है। कबूरा मक्तन इंदल्ला, बिल्कुल अल्लाह नाराज़ तो लोग नाराज़। ये सबसे पहली बात याद रख लें कि अल्लाह की मोहब्बत जिसको मिल जाए, आज के सबक में हमें अल्लाह की मोहब्बत का तरीका, देखिए आम तौर पर सब कहते हैं कि हमें अल्लाह से मोहब्बत है, सब ये दावा करते हैं ना, मतलब कौन मुसलमान है जो कहेगा कि मुझे अल्लाह से मोहब्बत नहीं है। लेकिन उस शख्स के क्या कहने कि जिसके बारे में ये फजीलत आ जाए कि अल्लाह उससे मोहब्बत करता है, ऐसे बहुत कम लोग हैं। आज के सबक में नेक्स्ट आयत में हम यही पढ़ते हैं कि अल्लाह किन से मोहब्बत करता है, वेरी सिंपल, वो कर लें, ऐसा काम करें कि अल्लाह आप पर मेहरबान हो जाए, आप अल्लाह के महबूब बन जाएं। अल्लाह का महबूब बनना कोई छोटी बात नहीं है, अल्लाह का महबूब बनना पता है क्या है, सारी कायनात को अपना गर्विदा करना। दुनिया में अगर आजकल जो एक मसला है ना मोहब्बतों का, ये लाइक मेरा बस नहीं चलता कि मैं किस कदर पकड़ पकड़ के लोगों को समझाऊं कि इस चीज़ को अपने किरदार के लिहाज से, अपने फ्यूचर के लिहाज से और सबसे बड़ी आखिरत के हिसाब से लोगों ने दाव पर लगा दिया। सूरह हश्र में भी बार बार मैंने इसी पॉइंट पर जोर दिया था, सूरह मुमताहिना में भी, और यहाँ भी देखें कि लोगों की मोहब्बतों में जो भी दीवाना है, इवन वजीफे करते हैं लोग कि फ़लाँ हमारा बन जाए, आपके सामने ख़वातीन के मतलब इवन शिर्क तक, कुफर तक, जादू तक तो करती हैं किसी को अपना बनाने के लिए, किसी को राह से हटाने के लिए।
आमाल हमारे जन्नत के लिए नहीं है, अल्लाह की रजा के लिए नहीं है, बस ये हमारी जो आमाल है वो इसीलिए हैं कि फ़लाँ अपना बन जाए या फ़लाँ रास्ते से हट जाए। हालांकि करना एक स्मार्ट पॉलिसी है, अल्लाह को अपना बना लें, सब आपका हो जाएगा। अल्लाह हम कैसे बनेगा वो तो हम पढ़ते हैं, उससे पहले ये मालूम होना चाहिए कि अल्लाह नाराज़ किस चीज़ से होता है। अल्लाह इस चीज़ से नाराज़ होता है कि इंसान कहे कुछ और करे कुछ। अब इवन हम खुद नोटिस करें, बच्चे हमें कह के जाएं कि हम पढ़ रहे हैं लेकिन जाके पकड़ें वो कुछ और कर रहे हैं, कितना गुस्सा आएगा। तो हम जब अल्लाह को कहें कि हम सुभान अल्लाह और हम गैरों के सामने झुक रहे हों, गैरों के फ़ज़ाइल गिन रहे हों, किसी को मुश्किल कुशा कह रहे हों, किसी को, क्लियर बात है ना, हम कह तो अल्लाह को रहे हैं सुभान अल्लाह, अल्लाह तू पाक है, सब तेरा हक है, मगर कर किसी और के लिए रहे हैं, तो ये कॉल और फेर में तजाद है। ये बात अल्लाह को सख्त नाराज करती है। ये जो मक़ता का लफ्ज है ना, ये एक हदीस में भी आता है, वाशरूम में नंगे होकर बोल चाल बातचीत करना, इस हवाले से हदीस में है, इन्नल्लाह यमक़ुतु अला ज़ालिक, अल्लाह इस बात पर नाराज़ होता है कि बरहना बातचीत की जाए। हाँ, कपड़े लिए बगैर बच्चे जो चले जाते हैं फिर पीछे से मांग रहे होते हैं कि कपड़े उठा दें, टावल चाहिए ये, और जो मोबाइल्स पर, वो तो मतलब एक नेक्स्ट लेवल है ना, वहाँ तक तो बच्चों की फिर गलती कोताही हो जाती है। नहीं, मैं बच्चों की मिसाल इसलिए दे रही हूँ कि हमें इस हवाले से बच्चों को वहीं पे वार्न करना चाहिए ना, बिल्कुल सही कह सकते हैं, मोबाइल पे लगे हुए हैं और इवन वो हैंड फ्री आपके फोन मतलब है पड़ा, आपको मोबाइल कहीं भी आप रख के साइड पे, आपका नहीं रुकता और सारे जो पेंडिंग काम होते हैं वो वहीं होते हैं। तो इन्नल्लाह यमक़ुतु अला ज़ालिक, फिर यही है ना, हम बाहर निकलते हैं नया केस झगड़े का तैयार होता है सीन, अल्लाह को नाराज़ तो कर चुके होते हैं, जब काम ऐसे करेंगे तो फिर मामलात तो बिगड़ेंगे, रिज़ल्ट तो आएगा। तो ये बहुत ज़रूरी है कि हमें पता हो अल्लाह नाराज़ किस चीज़ से होता है। हदीस से हमें एक पॉइंट मिला और यहाँ पर जो बताया जा रहा है कि जो तुम कहते हो फिर वो करो भी सही, बिल्कुल इन्नल्लाह यमक़ुतु अला ज़ालिक, अल्लाह इस बात पर नाराज़ होता है कि बरहना दौरान बोलो बराज ख़ास तौर पर कमोड फ्लश यूज़ करते हुए बातचीत की जाए, अल्लाह इससे बहुत नाराज़ होता है। सही हदीस है, सही मुस्लिम सही बुखारी की। और यहाँ पर अल्लाह फरमाता है कि जो तुम कहते हो फिर वो करते नहीं, ये बात अल्लाह को बड़ी नाराज़ करती है। और वो तो मालिक है, माँ मालिक नहीं होती, बच्चे बालिग हो जाएं वो ख़ुद बाख्तियार हो जाते हैं, फिर भी वो इस चीज़ से नाराज़ होती है कि बच्चे धोखा दें, बच्चे कहें कुछ बता के कहीं गए और आगे कहीं और चले गए, तो ये चीज़ बर्दाश्त नहीं होती, फिर अल्लाह कैसे बर्दाश्त कर सकता है। अल्लाह इस बात से नाराज़ होता है, तो अल्लाह की नाराज़गी से बचना है। और ये गुनाह के लिहाज से भी बड़ा है, गुनाह ज़्यादा है नाफरमानी ज़्यादा तो अल्लाह नाराज़। और जहाँ पर देखें कुरान का असूल है ना, अजर का तज़किरा सज़ा का तज़किरा, नाराज़गी का तज़किरा तो क्या पसंदीदगी का जिक्र नहीं होगा। अगली आयत पसंदीदगी के हवाले से है, इन्नल्लाह बेशक अल्लाह युहिब्बुल्लदीन पसंद करता है उन लोगों को जो युकातिलून लड़ते हैं किताल करते हैं फी सबीलिही उसकी राह में। यहाँ पर देखिए एक बात, अल्लाह पसंद करता है उन लोगों को जो किताल करते हैं उसकी राह में। यहाँ पर अगरचे लफ्ज़ बहुत बड़ी चीज़ का है किताल का है, लेकिन ये बात इसमें शामिल है कि तमाम आमाल उसकी रज़ा फ़ी सबीली होंगे तो ही महबूब होंगे। ये बिल्कुल वैसे है जैसे माँ का जिक्र किया, माँ फ़ी समावाती व माँ फ़ी अर्ज़, तो मन उसमें पहले शामिल हो जाता है। ये बिल्कुल वैसे है कि जब ये जिक्र किया ना किताल का, जिहाद जैसी चीज़ का, इंसान दुश्मन अल्लाह के लिए मतलब मैदान जंग में बड़े से बड़े दुश्मन के सामने अपनी जान तक लड़ा देता है, तब भी अगर उसकी नीयत माल गनीमत था, ज़मीनी इलाके फतह करना था, अल्लाह की रज़ा बाद में कहीं पीछे थी या नहीं थी, तो वो चीज़ ज़ाया हो गई। अगर शोहरत थी कि फलां बड़ा जर्री है, बड़ा बहादुर है, इसमें ये भी तो आ सकता है जैसे जिहाद का वर्ड यूज़ कर रही हैं कि वो लड़ता है ऐसे मुराद हमने जिहाद लिया, जिहाद तो फिर नफ्स का भी आ गया। बिल्कुल ऐसे है, युकातिलून यहाँ है किताल, देखें युकातिलून है किताल से, किताल होता है कत्ल, सीधा मार मतलब मारना, और इसीलिए कहा जाता है कि नफी करना भी नफी करना नहीं, कत्ल करना, इसी तरह ख्वाहिशात का भी कत्ल होता है, वही
बिल्कुल, इसीलिए कहा जाता है, इसीलिए कहा जाता है कि नफ्स का जिहाद सबसे बड़ा जिहाद है। अब मैं सुबह के सेशन में भी ये बात बता रही थी कि देखें ये वाला जो किताल आ रहा है ना, इस पर हम सब अमल नहीं कर पा रहे, चाहें भी सही तो नहीं कर सकते, अपने मकबूजा इलाके नहीं छुड़वा सकते, क्योंकि वो एक हकूमती लेवल पर बातें हैं और वो तो हुक्मरान ही ये स्टेप उठाएं तो अवाम साथ दे सकती है, किताल कर सकते हैं और फिर वो अल्लाह की राह के लिए हो सकता है। अब हम आज अल्लाह की मोहब्बत पाने के लिए क्या कर सकते हैं? आज हम अब अपनी ज़ात से इब्तदा, अपने घर से इब्तदा, अल्लाह की नाफरमानियों से अपने घरों को पाक करें, अपनी अपने आप को शैतान के बहकावे से बचाएं, अपने ख़ानदान जहाँ तक आपका बस चलता है दायरा कार बढ़ाते जाएं। तो ये आपका एक जिहाद हुआ, आपका किताल हुआ, और जब मतलूब क्या होगी? अल्लाह की रज़ा। तो अल्लाह फरमाते तुम मेरी रज़ा के लिए कर रहे हो, फ़ी सबीली, अल्लाह फरमाता है इन्नल्लाहा युहिब्बुल लदीन, अल्लाह ऐसे लोगों को तो तलाश कर रहा है, अल्लाह को ऐसे ही तो बंदे चाहिए, इनसे अल्लाह मोहब्बत करता है। क्यों हम दुनिया की मोहब्बत में, चंद लोगों की मोहब्बत में अपनी ज़िंदगी तक उजाड़ देते हैं? वो बड़ी मोहब्बत भूल जाते हैं, क्या वो मोहब्बत, उसकी मोहब्बत हमारे नज़दीक इतनी नहीं कि सारी चीज़ें साइड पर कर दें? हमें सिर्फ़ उसकी मोहब्बत चाहिए, और उसकी मोहब्बत कोई छोटी चीज़ नहीं है। जब वो मोहब्बत करता है, कई बार आपको ये हदीस सुना चुकी हूँ, तो अल्लाह क्या करता है, आलम बाला में उसकी मोहब्बत का इकरार करता है, फरिश्ते मोहब्बत करने लगते हैं ताकि कायनात की हर चीज़ उसके लिए मोहब्बत करती है, उससे मोहब्बत उसकी मकबूलियत में आ जाती है, इवन दुश्मन तक उसके लिए एतराफ़ किए बिना नहीं रह सकते। हमारे साथ बने ना बने, एज ए ह्यूमन बींग, एज ए पर्सन अच्छा है, अच्छी है, ये कौन कहलवाता है? जो अल्लाह के यहाँ पसंदीदा बन जाता है तो फिर अल्लाह लोगों के दिलों में भी, आखिर लोगों को भी उसका कायल, उसका फ़ैन, उसका मोतरिफ कर देता है, बड़े से बड़े उसके नाकदीन भी एतराफ़ किए बगैर नहीं रहते। तो स्मार्ट पॉलिसी ने एक शख्स के पीछे अपनी ज़िंदगी सबसे कीमती चीज़ बर्बाद कर देते हैं, अपना वक्त, अपनी जवानी, अपना सब कुछ, और वो मिले तो बन गई ज़िंदगी, वो ना मिले तो बिगड़ गई ज़िंदगी। ये तो सबसे जो है ना चीप चीज़ यही है और कोई नहीं है, हालांकि ये तो मतलब आनी जानी चीज़ें हैं, कुछ सोच का लेवल ज़रा बड़ा होना चाहिए। इसीलिए मतलब वो सुभान अल्लाह बड़ी प्यारी दुआ है कि अल्लाहुम्मा ला तजअली दुनिया अकबर हम्मिना, अल्लाह दुनिया को हमारा अकबर हम ना बनाना, अल्लाहुम्मा ला तजअली दुनिया अकबर हम्मिना वला मबलग इल्मिना वला इला नार मसीरना, के ए अल्लाह दुनिया हमारा अकबर हम ना बन जाए, हमारे अक्ल, हमारी सोच इसी तक महदूद ना हो जाए, और ना ही ये हमारे लिए जानलेवा जहन्नम तक पहुँचाने वाली बन जाए। इन्नल्लाह युहिब्बुल लदीन, बेशक अल्लाह पसंद करता है उन लोगों को जो उसकी राह में किताल करते हैं। किताल जैसी चीज़ भी उसकी रज़ा के लिए होगी तो कबूल होगी, बाकी क्या चीज़ रही। और फिर अल्लाह ने एक ख़ास जिक्र किया मेयार, सफ़ा, सफ़ बस्ता, यानी सफ़ बांध कर, इसमें इत्तेहाद की तरफ इशारा है। वो लोग जो किताल करते हैं अल्लाह की राह में सफ़ बांधे, मैदान जंग में भी सफ़ बंदी का हुक्म है कि उसमें ही कामयाबी है, अगर बिखर जाएंगे तो मारे जाएंगे। तो आम रूटीन में भी कामयाबी का राज क्या हुआ? इत्तेहाद, इत्तेफाक। सूरह हशर में पढ़ा, बल्कि दुश्मनों की कमज़ोरी बताई मुसलमानों को, सूरह हशर में हमने पढ़ा है कि तुम ऐसे तहसबहुम जमीअ व कुलूबहुम शत्ता, तुम्हें इनका इत्तेहाद नज़र आता है, अंदर से इनके बड़े इख्तलाफात हैं, तो ये समझो ख़त्म गए। तो मुसलमानों को बताया कि तुम्हारी दुनिया आखरत की कामयाबी का राज क्या है? सफ़ा, इत्तेहाद, इत्तेफाक, तुम्हारी तरफ से अमन का ही पैगाम जाए। हाँ, सारी दुनिया को मिलाना मुश्किल ना होता है, ना मुमकिन होता है, इवन घर में भी जो बंदे होते हैं उनके मिजाज तब्दील होते हैं, तो सबको जमा करना मुश्किल है, लेकिन आपकी तरफ से पॉजिटिव रेज जाएँ, कभी नेगेटिविटी ना जाए, कभी कोई ऐसी बात, कोई ऐसा फेल, कोई ऐसा काम कि जो शर को हवा ना दे, जो इख्तलाफ को हवा ना दे, तो ये चीज़ क्या है, आपको अल्लाह के यहाँ महबूब बना देगी, अल्लाह आपसे मोहब्बत करेगा। कअन्नहुम बुनियानुम मरसूस, गोया कि वो एक इमारत हैं सीसा पिघलाई हुई। सीसा पिघलाई हुई क्या होता है, ये लफ्ज़ हम इस्तेमाल किया जाता है, यानी जैसे ईंट के साथ ईंट मिला के
सीमेंट वगैरह डाल दी जाए, बिल्कुल ऐसे कि फ्रेम के साथ फ्रेम लगा के पिघला हुआ मेटल, मेल्टेड मेटल डाल दिया जाए, तो उसी सा पिघलाई दीवार है, ऐसे मजबूत होना चाहिए, इतना इत्तेफाक होना चाहिए। तो तब क्या है कि दुनिया में भी कामयाबियाँ, आखरत की कामयाबी, और सबसे बड़ी कामयाबी के अल्लाह के महबूब बन जाएंगे। इत्तेहाद का फार्मूला बताया और कामयाबी का फार्मूला बताया और नाकामी का फार्मूला भी बताया, वजह भी बताई कि अल्लाह किन से नाराज़ होता है और अल्लाह किन से मोहब्बत करता है। अब आगे वो मिसालें हैं। वَإِذْ قَالَ مُوسَى, और जब कहा मूसा ने लिकौमी अपनी कौम से, या कौम, ए मेरी कौम, लिमा तो उदूननी, तुम क्यों मुझे अजियत देते हो, तो उदूननी अजियत से इज़ा देना, तुम क्यों मुझे अजियत देते हो, वक़्त तालमून, हालांकि तुम जानते हो, वो जानते थे कि सच्चे नबी हैं, जैसे है यारिफूनहू कमा यारिफून अबनाहुम, जैसे बाप बेटे को पहचानता है, वो निशानियों से मौजज़ात से ऐसे कायल हो चुके थे। तो मूसा अलैहिस्सलाम कहते हैं, तुम मानते हो कि मैं नबी हूँ, अन्नी रसूलुल्लाह, कि मैं अल्लाह का रसूल हूँ, इलैकुम, तुम्हारी तरफ, तो फिर मुझे अजियत तो ना दो, फिर मुझे तकलीफ़ें तो ना दो। और ये अजियत दो तरह की उन्हें मिली थी। यहाँ कौन सी अजियत मुराद है, देखें, जैसे एक किसी बात का एक ख़ास मफहूम भी होता है और एक आम मफहूम भी होता है, तो बिल्कुल ऐसे एक तो इसका है आम मफहूम, आम मफहूम, और एक है ख़ास। एक था जिस्मानी अजियत, वो मूसा अलैहिस्सलाम को उनकी ज़ात के हवाले से, उनकी बॉडी के हवाले से अजियत देते थे। बनी इसराइल में रिवाज था कि वो बरहना नहाते थे नंगे होकर, और बातें भी करते रहते थे आपस में एक दूसरे के सामने, जहाँ पानी देखा कपड़े उतारे, इकट्ठे नहाने लग गए, इकट्ठे नहाने का आम रिवाज था, और ये चीज़ उनके बिल्कुल वेरी नॉर्मल थी, इस पर कोई मतलब ऑकवर्ड नहीं होते थे, कुछ गलत नहीं समझते थे। लेकिन मूसा अलैहिस्सलाम का हया इतना था, जैसे हमारे शरीयत में उस्मान अलैहिस्सलाम के हया की मिसाल दी जाती है कि फरिश्ते भी हया करते हैं। उस्मान अलैहिस्सलाम का हया बड़ा फेमस है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक बार बैठे हुए थे आपके साथ, उम्मुल मोमिनीन, हया भी इतना कि उस्मान रज़ी अल्लाहु अन्हु एक बार आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठे थे कि आपकी पिंडली से कपड़ा चादर थोड़ी हटी हुई थी, तो अबू बकर रज़ी अल्लाहु अन्हु दरवाज़े पर आए, इजाज़त मांगी, आपने आने दी, वैसे ही बैठे रहे उसी पोजीशन में, फिर वो चले गए, उमर रज़ी अल्लाहु अन्हु आए, उन्होंने इजाज़त मांगी, आप बैठे रहे, लेकिन उस्मान रज़ी अल्लाहु अन्हु आए, उन्होंने इजाज़त मांगी, आपने पहले अपना स्टाइल ठीक किया, अपना कपड़ा नीचे किया, फिर उनको बुलाया। उम्मुल मोमिनीन आयशा रज़ी अल्लाहु अन्हा ने पूछा, अल्लाह के नबी, अबू बकर आया आप बैठे रहे, उमर आया आप बैठे रहे, ये क्या? आपने फरमाया, आयशा अला अस्तही, क्या मैं उससे हया ना करूं कि जिससे फरिश्ते भी हया करते हैं। और उनका यही था कि वो कभी इवन नहाते हुए भी अपने लाइक मुकम्मल नंगे नहीं होते थे, बरहना, इवन अपने मतलब पर्दे में भी मुकम्मल बरहना नहीं होते थे, तो वो उनका एक हया था। मूसा अलैहिस्सलाम का भी हया था, जिससे मुखालिफीन ने क्या अफवाह फैला दी, क्या बातें कसी, उन्होंने कहा कि जी इसका कोई मसला है बॉडी में, जिसकी वजह से अपने ऐब बॉडी के छुपाना चाहता है, ख़ास तौर पर चूँकि वो अपने प्राइवेट पार्ट्स का कपड़ा ना हटाना, तो उन्होंने कहा कि इसका मतलब उसमें कोई मतलब मसला है जिसकी वजह से इस तरह की अजियत दे जाती। तो फिर वो एक सही हदीस में मुकम्मल तफसीली वाक़या है कि एक बार ऐसे हुआ अल्लाह के हुक्म से कि मूसा अलैहिस्सलाम नहा रहे थे और उन्होंने अपने चंद कपड़े उतारे ऊपर के और पत्थर पर रखे, पत्थर लेकर भाग गया, वो उसके पीछे भागे भागे हत्ता के बनी इसराइल ने उनका सतर देख लिया, उनका जिस्म देख लिया, और वो फिर हैरान हो गए कि ये तो हमसे भी स्ट्रॉन्ग अच्छी खूबसूरत मूसा अलैहिस्सलाम का। तो उन्होंने वला तकूनू, दूसरी जगह है वला तकूनू कल्लदीन आदौ मूसा फबर्रअहुल्लाहु मिम्मा क़ालू, उन लोगों की तरह ना हो जाओ जिन्होंने मूसा अलैहिस्सलाम को अजियत दी थी उनके जिस्म के लिहाज से, जिस्मानी हवाले से, तो अल्लाह ने उनको उससे मुबर्रा किया, पाक किया, दिखा दिया, बरात कही अल्लाह ने। ये एक हो गई, यहाँ पर अजियत का लफ्ज़ आया ना कि लिमा तुअज़ूननी, तुम क्यों मुझे अजियत देते हो। एक अजियत तो वो है ना कि जो अजियत वो जिस्मानी देते थे, बातें करते थे, बाज़ मुफस्सिरीन ने यहाँ इसका इशारा किया कि वो अजियत है, लेकिन यहाँ अगर हम सियाक व सबाक देखते हैं ना तो समझ आता है कि इससे बढ़ के अजियत, बड़ी अजियत है, मिशन की है, मिशन की अजियत है, मिशन के हवाले से उनकी तबलीग में, उनकी दावत में जो वो रुकावटें डालते थे, तो वो अजियत है।
देखें ज़ात की हद तक अज़ियत नबी के लिए, उसे मालूम होता है कि ये सब कुछ होना है, वो काबिल बर्दाश्त है। लेकिन जब किसी के मिशन, ज़िंदगी का मकसद, बेसत का मकसद, क्योंकि यहाँ देखें अगर जिक्र है वक़्त तालमूना अन्नी रसूलुल्लाह, तुम जानते हो मैं अल्लाह का रसूल हूँ, फिर रिसालत में तुम मुझे अज़ियत देते हो, तो ये माना यहाँ ज़िबिल औला मुराद है, यानी अक्सरियत इसी माने की तरफ है। पिछली आयत में है कि अन्नहुम बुनियानुम मरसूस, गोया कि वो एक इमारत है सीसा पिघलाई हुई। इमारत सीसा पिघलाई हुई कैसे, पहले आप देखें कि जैसे ब्रिक्स होती हैं, ईंटें मिलाकर रख दी जाएं, फिर ऊपर सीमेंट वगैरह डाल दी जाए, प्लास्टर कर लिया जाए, तो बिल्कुल मजबूत दीवार बन जाती है, जैसे नाकाबिल तस्खीर, ठीक है, अनब्रेकेबल। तो इसी तरह मुसलमानों के इत्तफाक और इत्तेहाद को यहाँ सीसा पिघलाई हुई दीवार, यानी कि सफ बंदी, जैसे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जमात में भी हुक्म देते थे कि पाँव के साथ पाँव, कंधे के साथ कंधा मिलाओ, ताकि अल्लाह तुम्हारे दिलों को भी मिला दे। तो फ्रेम होगा ना तो अंदर से भी मिलाप होगा, लेकिन जब किसी का रुख उधर, किसी का रुख उधर, ख़ास तौर पर मैदान जंग में, पीछे किताल की बात हो रही है ना, तो मैदान जिहाद में भी सफ बंदी बहुत अहम है, मैदान जिहाद में भी और आम ज़िंदगी में भी, बिल्कुल ऐसे जैसे युकातिलून फी सबीली, किताल अल्लाह की राह में, हर काम अल्लाह की राह में, अल्लाह के लिए, ऐसे ही मैदान जिहाद में भी सफ बंदी, नमाज़ों में भी सफ बंदी, और अपने घरों में, अपने मुआशरे में, आलम इस्लाम में इत्तेहाद ख़ास होना चाहिए। यह इत्तेहाद कामयाबी और अल्लाह के रज़ा की वजह है, क्योंकि यहाँ बात हो रही है इन्नल्लाह युहिब्बुल लदीन युकातिलून फी सबीली। बुनियानु मरसूस होता है कि मुख्तलिफ फ्रेम चीज़ों को मिलाकर, सीसा पिघला कर, यानी मेटल, तांबा, पीतल, मजबूती का, कि वो तांबा पिघला कर, लोहा पिघला कर जब डाला जाए तो जब वो ठंडा होगा कितना जामिद बन जाएगा, कितना मजबूत होगा। तो कितना मजबूत होना चाहिए मुसलमानों को आपस में, आपस में तुम्हारा, जैसे बच्चों का आपस में इत्तफाक हो, माँ खुश हो रही होती है तो अल्लाह कैसे खुश होता है, अपने अपने फर्मा बरदार बंदों का इत्तेहाद देखकर। वेरी सिंपल, समझ आ गया। तो अब है आगे मिसाल दी जा रही है कौम मूसा की, कि जब उन्होंने कहा है मेरी कौम तुम जानते हो कि मैं अल्लाह का रसूल हूँ, फिर भी अजियत देते हो। और ये सूरह माईदा की अगर आप आयत नंबर 21 और 20 और 21 पढ़ें तो आपको समझ आएगा कि ये उस वक़्त इन्होंने ख़ास अजियत दी थी मूसा अलैहिस्सलाम को, जब मूसा अलैहिस्सलाम से इन्होंने ख़ुद मुतालबा किया था कि हम जिहाद करते हैं, हम पर जो हमारे दुश्मन है ना बहुत हावी हो रहे हैं, अब अल्लाह हम पर जिहाद का कोई मौका दे ताकि हम बदले ले सकें। अल्लाह ने जिहाद फ़र्ज़ किया, मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि चलो अल्लाह का हुक्म है कि अर्ज़ फ़लस्तीन में दाखिल हो जाओ, या क़ौमी दुख़ुलुल अर्ज़ल मुक़द्दसत अल्लती कतबल्लाहु लकुम वला तर्तद्दू अला अदबारिकुम फतनक़लिबू ख़ासिरीन। तो इन्होंने आके पता अर्ज़ मुक़द्दस, बैतुल मुक़द्दस भी कहा जाता है, हम बैतुल मुक़द्दस कहते हैं ना मस्जिद अक्सा को, तो ये मस्जिद अक्सा का इलाका था जिनकी तरफ इनको हुक्म दिया गया कि जाओ, जिन लोगों अर्ज़ फ़लस्तीन, मूसा अलैहिस्सलाम का जो इनको एक वक्त था कि पहले यहाँ कौम मूसा आबाद थे, फिर नाफरमानियाँ की, दुश्मन हावी हो गए, अल्लाह की आजमाइश और सख्ती, निकाल दिए गए। इन्होंने कहा कि हम पर अब जिहाद फ़र्ज़ हो ताकि हम जाएँ उनसे लड़ें और उनको निकालें। जब जिहाद फ़र्ज़ हुआ, मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा या कौमी दुखुलुल अर्ज़ल मुक़द्दसा, आओ चलें जिहाद करें, अल्लाह का हुक्म आ गया है, कतबल्लाहु लकुम, अल्लाह ने फ़र्ज़ कर दिया है। तो इन्होंने कहा नहीं, वो तो बड़े ताकतवर हैं वहाँ के रहने वाले। इन्होंने आगे से जवाब दिया कि ए मूसा इज़हब अंता व रब्बुका, अल्लाहु अकबर, बहुत ही एक जुर्रत की हद है, कहते हैं कि तू और तुम्हारा रब जाके लड़ो। इज़हब अंता व रब्बुका, ए मूसा तू और तेरा रब, फ़क़ातिला, जाओ लड़ो, इन्ना हा हुना क़ाइदून, हम यहाँ बैठे हुए हैं। तो ये बहुत बड़ी अजियत थी मूसा अलैहिस्सलाम को कि खुद कहा पीछे की आयत में है ना कि लिमा तकूलून माला तफालून, फिर ऐसे मुतालबे क्यों करते हो, ऐसे दावे क्यों करते हो कि जिहाद फ़र्ज़ हो, हम अपने इलाके जो हैं ज़मीन अल्लाह की है, हम काबिज़ हो जाएँ, अपना हक ले सकें, जिन इलाकों से हमें निकाला गया हम वो हासिल कर सकें। तो ये आयात का सिलसिला है, पहले वो एक तमहीद, फिर वो एक फरमान, और अब आगे मिसाल। इसीलिए यहाँ जिस्मानी अजियत से बढ़कर
मिशन की अज़ियत मुराद है। एक तो आगे का लफ्ज़ इन्नी रसूलुल्लाह, मैं रसूल हूँ, फिर भी तुम मेरी बात नहीं मानते, जिहाद के लिए नहीं चलते, फिर लिमा तकूलून, फिर तुमने दावा क्यों किया था कि जिहाद फ़र्ज़ हो। बिल्कुल ऐसे जैसे अलम तरा इलल मलाई मिन बनी इसराइल इज़ क़ालू लिनबिय्यिन लहुम उबअथ लना मलिकन नुक़ातिल फ़ी सबीलिल्लाह। बनी इसराइल ही थी जिन्होंने कहा था कि जालूत और तालूत का जब मुकाबला हुआ था तो क्या कहा था उन्होंने कि कोई ऐसा अल्लाह हमारा बादशाह मुकर्रर करे कि जिसकी मैयत में हम जिहाद करें और हम फातह बन जाएं। लेकिन जब जिहाद फ़र्ज़ हुआ तो वो फिर हिम्मत हार गए। तो ये ऐसा होता रहा। अच्छा, यहाँ पर ये आयात यहाँ पर जो नाजिल हुई कब नाजिल हुई थी? ग़ज़वे उहद के करीब करीब के ज़माने में। तो हुआ क्या था? मुसलमानों ने भी बिल्कुल यही किरदार अदा किया था। जो कमज़ोर ईमान के थे, नए नए मतलब थे कमज़ोर ईमान वाले, उन्होंने क्या किया? उन्होंने कहा कि हम अब इन्होंने हमें मक्का से निकाला, हमारे घरों से निकाला, हमें जुदा किया, मतलब बहुत हमने सफ़र किया, अब अल्लाह जिहाद हम पर क्यों फ़र्ज़ नहीं करता? क्योंकि जिहाद अल्लाह के लिए, अल्लाह मदद करेगा और हम फिर अपनी सब कुछ वापस ले सकें, जीत हमारा मुकद्दर बने। लेकिन जब ग़ज़वा उहद हुआ और फिर अक्सरियत पीछे रह गई, या जो पीछे पहले तो उन्होंने जो बिल्कुल मुनाफिकीन थे जो दावा करते थे कि जिहाद फ़र्ज़ हो, वो तो गए ही नहीं, मुख्तलिफ़ बहाने बनाने लग गए, और फिर कुछ जो मैदान तक गए, और फिर जो उन्होंने मतलब एक फतह शिकस्त में बदली, वो पूरा मंजरनामा ये गोया अल्लाह ने उन्हें फरमाया लिमा तकूलून, बड़ी जल्दी थी तुम्हें जिहाद की, माला तफालून, फिर वो साबित कदमी दिखाई तो नहीं। ये मुफस्सिर कुरान अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाहु अन्हु यही तफसीर करते हैं, और भी दीगर अक्सरियत इसी की है कि चूँकि ये ग़ज़वे उहद के मुत्तसिल ज़माना में उतरने वाली आयात हैं, तो गोया मुसलमानों की तरफ ये इशारा है कि तुमने भी बिल्कुल वैसे कौम मूसा की तरह यही किरदार दिखाया कि दावे तो किए थे जिहाद के, मगर जब जिहाद फ़र्ज़ हुआ तो बहरहाल कमज़ोरी दिखाई। तो ये बात सामने हो गई कि अज़ियत यहाँ जो मूसा अलैहिस्सलाम की है, वो उनके मिशन की अज़ियत जो उन्होंने दी। फिर आगे मज़ीद अल्फाज जो इसकी तायद करते हैं, फ़लम्मा ज़ाग़ू, बस जब वो टेढ़े हो गए, अज़ाग़ अल्लाहु क़ुलूबहुम, तो टेढ़े कर दिए अल्लाह ने उनके दिल। जब वो टेढ़े हो गए, यानी टेढ़ा होना सीधे की तरफ रास्ते की तरफ चलना और रास्ता बदल लेना, कहा कुछ किया कुछ, जब उन्होंने खुद हेरा फेरी की तो अल्लाह ने हिदायत से ही उन्हें फेर दिया। हिदायत के हवाले से यहाँ इस आयत में और कुरान करीम में दीगर आप देखें अल्लाह का कानून हिदायत और कानून जलालत दो अंदाज से बताया गया है। एक अंदाज तो ये है कि जो कोशिश करता है उसे हिदायत मिलती है, एक ये है कि जो कोशिश करता है अल्लाह उसको हिदायत देता है, और एक ये है कि वमा तशाऊन इल्ला अन यशा अल्लाह, हिदायत भी यहदी इलैहि मन यशा, अल्लाह जिसे चाहता है हिदायत देता है। एक तरफ पता चलता है कि हिदायत इंसान के इख्तियार में है, कुछ आयात ऐसी हैं हमें पता चलता है कि हिदायत अपने इख्तियार में है, कुछ ऐसी हैं जो पता चलता है कि इंसान का तो इख्तियार ही नहीं है। ख़त्म अल्लाहु अला कुलूबिहिम व अला समाइहिम व अला अबसारिहिम, अल्लाह ही जब दिलों पर कानों पर मोहर लगा दे, इंसान लाख कोशिश करे फिर नहीं हिदायत मिल सकती, बिल्कुल ऐसे है। तो यहाँ फरमाया जा रहा है कि वल्लाहु ला यहदिल क़ौमल फासिकीन, अल्लाह ऐसे नाफरमानों को ज़बरदस्ती हिदायत नहीं देता। वही हो गया ना कि अगर मिलती है तो भी हमारी कोशिश होगी और नहीं मिलती तो भी हमारे, यही समझ आता है कि दो स्टेप्स हैं, इंसान तलब करे फिर अल्लाह तकमील करता है, फिर तकमील है। जब इंसान कोशिश ही ना करे तो अज़ाहू अज़ाहल्लाहु क़ुलूबहुम, अल्लाह भी फिर दिलों को फेर देता है। और अल्लाह की सबसे बड़ी नाराज़गी सज़ाए जहन्नम, दुनिया की तंगी वो तो है, लेकिन सबसे बड़ी और सबसे पहली सज़ा यही होती है कि अल्लाह हिदायत छीन लेता है। अल्लाहु अकबर, हिदायत छीन लेना ये सबसे बड़ी महरूमी और सबसे बड़ी सज़ा है। तो ऐसे नाफरमानों को यहाँ पर, अच्छा एक लफ्ज़ है फ़ासिक़ीन, अगर आप गौर करें तो बड़े बड़े काफ़रों को भी अल्लाह ने इस्लाम की तौफीक दी। उमर रज़ी अल्लाहु अन्हु पहले मतलब सबसे बड़े मुसलमानों के दुश्मन थे, नंगी तलवार रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए निकाली, जब वो बहन का इस्लाम कबूल करने का वाक्य देखा तो तलवार निकाल कर निकले। और इसी तरह बहुत बड़े बड़े सारी जिंद अबू सुफियान और उसकी बीवी हिंद,
जिसने सईद शुहदा का कलेजा चबाया, फासिकीन है ना गुनाहगार, तो बड़े से बड़े गुनाहगारों को भी हिदायत मिली। यहाँ तो अल्लाह फरमाता है वल्लाहु ला यहदिल कौमल फासिकीन, तो ये क्या मतलब फ़र्क हुआ? जबकि हम तारीख में देखते हैं, हम मुशाहिदा करते हैं, हमें मालूम होता है कि बड़े से बड़े गुनाहगार भी दायरे इस्लाम में दाखिल हुए, अल्लाह की रिजवान के हकदार बन गए। जबकि अल्लाह फरमाता है वल्लाहु ला यहदिल कौमल फासिकीन, ये वो फासिक हैं कि जो हिदायत चाहते ही नहीं हैं, तलब ही नहीं करते, जिन्हें हक की तलाश ही नहीं होती। जो हक की तलाश होती है वो हक पर अपने आप को समझते हुए दुश्मनी करते हैं, लेकिन जब हक उन पर खुलकर आ जाता है फिर वो उस बातिल को छोड़ देते हैं। तो वो फासिक ऐसे हुए कि उनके लिए हिदायत के दरवाज़े खुले हैं, मगर वो जो अपने फिस्क पर, अपने फजूर पर डट जाएँ, तो फिर उनको अल्लाह हिदायत नहीं देता, क्योंकि हिदायत ज़बरदस्ती नहीं मिलती, तलब करने वालों को मिलती है। वल्लैसा लिल इंसानि इल्ला मासा, यह है कौम मूसा की मिसाल, और अब आगे मिसाल है कौम ईसा की। अब देखिए, सारे बनी इसराइल हैं, इसराइल याकूब अलैहिस्सलाम का लकब, और याकूब उनके बाद के सब उनके बाद के, इसलिए सारे बनी इसराइल के। बिल्कुल, और बल्कि ईसा अलैहिस्सलाम और मूसा अलैहिस्सलाम इनके दरमियान 1300 साल का फासला था, 13 सदियां। और ईसा अलैहिस्सलाम और मूसा अलैहिस्सलाम, जब रफ़े ईसा, ईसा अलैहिस्सलाम को जब आसमान पर उठाया गया, वो फौत तो नहीं हुए ना, ईसा अलैहिस्सलाम को उठा लिया गया था, मा कतलू मा सलबू वलाकिन शुब्बिया लहू, इस क़ाल अल्लाहु या ईसा इन्नी मुतवफ़ीका वराफ़िउका, ईसा अलैहिस्सलाम का रफ़े समा और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पहली वही, इसके दरमियान 600 साल की मसाफत है, 6 सदियों की, 600 साल का अरसा इसके दरमियान था। हजरत पैगंबर ईसा अलैहिस्सलाम आखिरी नबी थे। वैसे क़ाल अल्लाहु, वही है ना कि देखें, पहले मिसाल दी कौम मूसा की, फिर मिसाल दी अपने पास 6 सदियाँ कबल की मिसाल कौम ईसा की। वैस क़ाल अल्लाहु, वैस क़ाला, और जब कहा ईसा बिन मरियम, ईसा बिन मरियम ने, ईसा अलैहिस्सलाम मूसा अलैहिस्सलाम के बाद आए, उन्होंने क्या कहा था, या बनी इसराइल, ए बनी इसराइल, इन्नी रसूलुल्लाह। अच्छा देखें, फ़र्क देखें, उन्होंने कहा था कि तुम जानते हो, तुम मानते हो कि मैं अल्लाह का रसूल हूँ, लेकिन ये आकर दावा कर रहे हैं, कहते हैं देखो तुम मूसा अलैहिस्सलाम की तालीमात को जानते थे, मानते थे ना, तो मैं भी तो उन्हीं की तस्दीक कर रहा हूँ, मैं भी अल्लाह का रसूल हूँ, कि मेरी तबलीग, मेरी दावत उनके अपोजिट तो नहीं है। ये सुभान अल्लाह, लफ्ज़ों का कितना खूबसूरत, एक नबी आता है जिसको दुनिया तस्लीम कर लेती है, जो दूसरा आ रहा है वो कहता है कि मैं अल्लाह का रसूल हूँ, मुझे मानो, क्योंकि मेरी दावत उसके साथ मैच है, उसकी चेंज नहीं है, तो तुम्हें ये बात की समझ नहीं आती, तुम मुझे क्यों नहीं मानते, क्या मेरी दावत उसकी दावत के मुख्तलिफ है? वो वही बात, वही अंदाज़ है ईसा अलैहिस्सलाम का, कहते हैं कि ऐ बनी इसराइल, मैं अल्लाह का रसूल हूँ, तुम्हारी तरफ मुसद्दिका, तस्दीक करने वाला, तस्दीक यानी तौसीक, एक बात की कंफर्म करना, तो मैं तौसीक करने वाला हूँ, मैं मिसदाक भी इसका माना किया जाता है, मैं मिसदाक हूँ, मैं तौसीक करने वाला हूँ, मैं तस्दीक करने वाला हूँ, मैं कन्फर्मेशन करने वाला हूँ, किस चीज़ की, लिमा बैना यदैश, जो मुझसे पहले थी, मुझसे पहले कौन थे, मुझसे पहले क्या थी, मूसा अलैहिस्सलाम और उनकी तौरात, यद और यदैश फ़र्क है, यदई कहते हैं अपने सामने एक चीज़ को, मा बैना यदई, यद हाथ, यदई और है, यदैया, अच्छा एक मुझसे पहले या मेरे सामने भी हो सकता है, मेरे सामने, यानी गोया ईसा अलैहिस्सलाम कह रहे हैं कि जो मेरे सामने सही चीज़ें बाकी हैं मूसा अलैहिस्सलाम की शरीयत से, मैं उन्हें तस्लीम करता हूँ, उनकी तस्दीक करता हूँ, जो तुम तब्दीलियाँ कर चुके हो उन्हें नहीं, क्योंकि तहरीफ तो हो चुकी, मुझसे पहले, यानी दो यदैश के दो दोनों मतलब है, एक तो ये कि मुझसे पहले जो शरीयत उस वक़्त मूसा अलैहिस्सलाम को मिली थी मैं उसकी तस्दीक करता हूँ, एक माना। दूसरा ये कि यूँ नहीं कहा कि जो कुछ भी तुम कहते हो वो सबका सब सही है, क्योंकि तहरीफ हो चुकी थी, बदल चुकी थी, असल मिट चुका था, अल्लाह का असूल है ना
کہ جب وہ اصل شریعت وہ پہلے والی مٹ چکی ہوتی ہے، پھر اللہ تجدید کے لیے اور بھیجتا ہے. وہ یا تو پچھلے کی تصدیق کرنے والا وہی ہوتا ہے، یا نئی شریعت بھی ہوتی ہے تبدیلی کے ساتھ، مختلف احکام تبدیل ہوتے ہیں. تو وہ کہہ رہے ہیں کہ میں بین یدی، جو مجھ سے پہلے یعنی جو اس وقت موسیٰ علیہ السلام کو ملی تھی، میں اس کی تصدیق کرتا ہوں تمہاری کہی ہوئی باتوں کی نہیں، کیونکہ تم نے تو چینجنگ کر دی ہیں. اور اسی طرح جو میرے سامنے ہیں، جو میں دیکھ رہا ہوں کہ جو موسیٰ علیہ السلام کی شریعت کے ساتھ میچ تھی، جو انہیں ملا اور اس میں سے جو چیزیں باقی ہیں، میں اس کی تصدیق کرتا ہوں، میں سب کی تصدیق نہیں کرتا. من التورات، تورات میں سے، جو اوریجنل میں سے، تمہاری تحریف شدہ نہیں. اور اچھا، سبحان اللہ، عیسیٰ علیہ السلام ایک طرف موسیٰ علیہ السلام کی تصدیق کر رہے ہیں، دوسری طرف اپنے آنے والی شریعت کی بشارت دے رہے ہیں. سبحان اللہ، کہتے ہیں وہ مبشرہ، اور میں بشارت دینے والا ہوں، پی رسول، ایک رسول کی، یاتی، جو آئے گا، من بعدی، میرے بعد، اسمہ، اس کا نام احمد، احمد ہے. احمد یہ اسم فاعل بھی، اسم مفعول بھی، یعنی اس کے دو ترجمے ہیں. ایک تو سب سے زیادہ اللہ کی تعریف کرنے والا، بے شک وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہم سے، اور ایک ہے احمد مفعول، یعنی سب سے زیادہ تعریف کیا گیا، جس کی سب سے زیادہ شان ہو مخلوقات میں سے. اسی سے ہے محمد، کہ تعریف کیا گیا. اور دشمنی میں نعوذ باللہ مخالفین کیا کہتے تھے؟ مزمم، محمد کو بتایا کہ مذمت کیا گیا. اللہ اکبر. فلما جاءہم، پھر جب وہ لایا ان کے پاس، بالبینات، واضح دلائل، قالوا هذا سحر مبین، تو انہوں نے کیا کہا کہ یہ تو کھلا جادو ہے. اچھا، فلما جاءہم، پھر جب وہ لایا ان کے پاس، کون؟ عیسیٰ علیہ السلام. ان کے پاس معجزات لائے، کون سے معجزات ملے تھے؟ کہ وہ اگر مٹی کو پتلا بناتے پرندہ اور پھونک مارتے وہ اڑنے لگ جاتا، اور اسی طرح وہ کسی، اس وقت جو جیسے آج کل کرونا پھیلا ہوا ہے نا، اس وقت برس کا مرض پھیلا تھا، تو برس کے جیسے جسم پر مطلب ایک بیماری ہے، آپ اس کو دیکھ سکتی ہیں، ایک رنگ بھی تبدیل ہو جاتا ہے، کہیں سفید، کہیں برس کی بیماری، یا برس کہتے ہیں کچھ، برس کے پھلہری بھی کہتے ہیں ایسے. تو اس طرح کا کوئی مرض اس وقت پتہ نہیں کیسے تھا، کیا علامات یا کیا اس کی تھیں، تو یہ مرض تھا، وہ مریض بھی اس وقت ناقابل علاج تھا. عیسیٰ علیہ السلام ہاتھ پھیرتے، بِإِذْنِ اللہ، وہ ٹھیک ہو جاتا. آج بھی نہیں ہے اس کا علاج. اللہ اکبر. وہ کچھ نہ کچھ چیزیں اصل باقی ہوتا ہے نا، مطلب اس کی تھوڑی سی تکلیف یا کچھ ہے، وہ اس میں کمی آتی ہے، بالکل ایسے. تو ایسے معجزے کہ جو ممکن نہ ہو، انبیاء نے آ کر بِإِذْنِ اللہ، اور وہ بار بار ہر معجزے کے ساتھ کہتے تھے اللہ کے حکم سے، یعنی یہ میرا کمال نہیں ہے، میری ذات نہیں ہے. تو عام طور پر آج کل دیکھیں کہ مطلب مختلف لوگ ہوتے ہیں جو کرتب ہی کہنے چاہیے دکھا رہے ہوتے ہیں، جس کو وہ تو کہتے ہیں کہ بھئی معجزے ہیں، حالانکہ معجزہ تو انبیاء کے ساتھ خاص ہوتا ہے، اور پھر وہ کہتے ہیں یہ کرشمے ہیں یا کرامات ہیں، اور وہ اس کو منسوب، یہ میرا کرشمہ، یہ میرا کمال. جبکہ کوئی آگ پر بھی چل جائے نا، تو وہ جادو ہو سکتا ہے، وہ فیک ہو سکتا ہے، مگر وہ شریعت نہیں ہو سکتا. شریعت جو چیز وہ کلیئر ہے، مکمل ہے. تو اس طرح کے، اچھا، ایون بلکہ وہ بتا دیتے تھے کہ ما تدخرون فی بیوتکم، تم کیا کھا کر آئے ہو، بتا دیتے تھے عیسیٰ علیہ السلام، بِإِذْنِ اللہ، تمہارے گھروں میں کیا کیا ہے، بِإِذْنِ اللہ، سب کچھ بتا دیتے. فلما جاءہم بالبینات، پھر جب وہ آئے ان کے پاس واضح دلائل کے ساتھ، قالوا هذا سحر مبین، تو انہوں نے کیا کہا کہ یہ تو جادو ہے. اچھا، یہ بات آپ جانتے ہیں نا کہ جو عیسائی ہیں، نصرانی، اصل میں تو نصرانی کہنا چاہیے، کیونکہ عیسائی جو نسبت ہے نا، وہ نیکی کی ہے عیسیٰ علیہ السلام کی طرف، اور اس کے حقدار ہم ہیں، کہ ہم زیادہ حقدار ہیں کہ ہماری نسبت عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھ ہو، کیونکہ جو اصل میں عیسائی ہو وہ شرک نہیں کرے گا، وہ نہیں کہے گا کہ عیسیٰ ابن اللہ. جبکہ آج کل جو نام نہاد عیسائی ہیں نا، ان کا تو یہی عقیدہ ہے، اس وقت بھی یہی عقیدہ تھا، ابن اللہ، وہ کہتے تھے کہ عیسیٰ علیہ السلام اللہ کا بیٹا ہے. عیسیٰ علیہ السلام بن باپ کے ہوئے تھے نا، تو وہ کیا کہتے تھے کہ نعوذ باللہ اس کا باپ کون ہے، اللہ، تم بیٹا قرار دیتے تھے. تو وہ اصل میں عیسائی کہلانے کی بھی حقدار نہیں ہے، ان کو نصرانی کا، قرآن کریم میں ان کے لیے نصرانیت کا لفظ آیا ہے، نصارہ کا لفظ آیا ہے. تو نصارہ عیسائیوں کو کہتے ہیں.
जी जी वही उन्हीं के पैरोकार। अच्छा यहाँ पर उन्होंने कहा ना हाजा सिहर मुबीन, ईसा अलैहिस्सलाम के मौजज़ात को क्या कहा था, जादू। फिर उसके बाद इनके जो राहिब थे आलिम थे उन्होंने बैठकर अवाम से एतमाद का वोट लिया, इन्होंने ही तो चढ़ाया था ईसा अलैहिस्सलाम को सूली पे, तो इन्होंने पता किस बुनियाद पर ठहराया था, इन्होंने बाकायदा फतवा निकाला था कि देखो ये जादू कर रहा है, जबकि बनी इसराइल का जो दीन है इसमें जादू हराम था जैसे आज जादू हराम है, तो जादू करने वाला क्या हुआ, काफिर। काफिर गोया दीन से फिर गया, काफिर गोया मुर्तद है, मुर्तद की सज़ा हर दीन में क्या होती है, फांसी। तो उन्होंने कहा इस मुर्तद, मुर्तद दीन से फिरने वाला, मुर्तद यानी मुसलमान होकर काफिर हो गया, तो ये तो दीन की दावत देता था, ये दीन से फिर गया है, ये काफ जादूगर है, जादूगर काफिर होता है, काफिर गोया ये मुर्तद हो गया है दीन से, अब इसकी सज़ा उन्होंने, मुर्तद की सज़ा क्या होती है, फांसी। तो उन्होंने कहा कि अब इसको सूली पे चढ़ा दो, सब ने कहा बिल्कुल ठीक कह रहे हो, वो बाद का बतंगड़ कहाँ से बनाया, मौजज़ात को जादू कहा, जादू कुफ्र है और काफिर मुर्तद हो जाता है, इसलिए जिसकी सज़ा क्या बनी, ऐसे ही फतवे निकाले। और अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फिर एक और बड़ा मौजज़ा किया कि उन्हें आसमान पर ही उठा लिया। और यही हाल आने वाली मतलब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी तो साहिर कहा गया, आप भी तो मौजज़ात लेकर आए, सबसे बड़ा मौजज़ा आपका क्या था, कुरान। के इवन चैलेंज किया गया कि कोई एक आयत, कोई एक सूरत इस जैसी बना कर ले आओ, तुम अहले अरब हो, तुम अरब दान हो, तुम इवन तुम में शायरी लुगत सब कुछ है, तो तुम इस जैसी एक सूरत ही बना के दिखा दो, मगर वो हरगिज़ ना ला सके और ना ला सकते हैं। तो फिर उन्होंने ये इल्ज़ाम अम्बिया पर तो ये इल्ज़ाम लगाए ही जाते थे। आगे अल्लाह फरमाता है कि वमन अज़लमु मिम्मन इफ्तरा अलल्लाहिल कज़ीब, और कौन ज़्यादा ज़ालिम है उससे जो इफ्तरा बांधे अलल्लाहिल कज़ीब, अल्लाह पर झूठ। अल्लाह पर झूठ कैसे बांधना, एक तो ना इनकार करना, वो काफिर होता है, काफिर अल्लाह का इनकार करे, कुरान का इनकार, वो काफिर है। एक है कि इनकार और फिर झूठ, जैसे यहूदी बोलते थे, कहते थे कि नहनु अबनाउल्लाह, हम अल्लाह के बेटे हैं क्योंकि हमारा नबी अल्लाह का बेटा है। वक़ालतिल यहूद उज़ैरुन इब्नुल्लाह, यहूदियों के पास नबी आए थे उज़ैर अलैहिस्सलाम, नसारा भी उनका भी यही दावा था, वक़ालतिन नसारा ईसा इब्नुल्लाह अल मसीह इब्नुल्लाह, ईसाई कहते थे कि ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह का बेटा, यहूदी उज़ैर उज़ैर अलैहिस्सलाम नबी आए थे उनके पास, वो कहते थे कि उज़ैर अल्लाह का बेटा है, कितना बड़ा झूठ। और वो चूंकि हमारा नबी अल्लाह का बेटा है तो गोया हम उसी के ख़ानदान हुए, अबनाउल्लाह व अहिब्बाउ, अल्लाह फरमाते हैं कितना बड़ा झूठ है, अल्लाह पर झूठ। और कहते थे पहले बारे में है लन तमस्सन अन्नार, हमें तो आग छू ही नहीं सकती, जन्नत हमारे लिए नहीं है, अगर गए भी सही ना बस ऐसे बस ब्राय नाम इल्ला अय्याम मादूदा, गिनती के चंद दिन। फिर अल्लाह ने फरमाया कि तुम पर इसकी कोई दलील है। अच्छा जब बाद में आने वाला नबी उनको दावत देता कि तुम ये मौजज़ात हैं, मैं पिछली की भी तस्दीक कर रहा हूँ तो मानो, तो मैं कोई गलत बात तुम्हें नहीं बता रहा, मैं वही मान रहा हूँ जिससे पहले जिस शरीयत को तुम मानते हो, मैं उसी शरीयत की बात कर रहा हूँ। तो वो आगे से पता है क्या कहते, वक़ालू लन इन्नल्लाह अहद इलैना, अल्लाह पर झूठ बांधते कि हमारे नबी के ज़रिए अल्लाह ने हमसे वादा लिया हुआ है कि अल्लाह नुमिन लिरसूल, अब कोई और रसूल आ जाए उस पर ईमान ना लाना। ये कैसा उनसे मतलब कोई वादा ऐसा तो कुछ ना हुआ था। आने वाला नबी जब उन्हें आकर कहता कि देखो जिस शरीयत पर तुम हो उसी की मैं तस्दीक करने वाला हूँ तो ईमान ले आओ, आगे से वो क्या जवाब देते कि नहीं जी हमसे हमारे नबी ने अल्लाह का वादा लिया हुआ था कि अब मेरे बाद कोई नबी आएगा तुम ईमान ना लाना, जबकि झूठ है बिल्कुल, वो मतलब इफ्तरा है। इसलिए तो फरमाया कि उमर असलम, उससे बड़ा सालिम कौन होगा, मिम्मन इफ्तरा अलल्लाहिल कज़ीब, वो क्या उनका फरमान अल्लाह ने कुरान में कोट किया है कि वक़ालू लन नुमिन लका हत्ता इन्नल्लाह अहिदा इलैना अल्ला नुमिन लिरसूल हत्ता यातियना बिकुर्बान ताकुलुहु नार, कि जब तक के कोई ऐसा आग आसमान से उतरे वो कोई कुर्बानी को खा जाए तो ये निशानी होगी, इस तरह का कोई मौजज़ा हो। तो इस तरह के झूठ बनी इसराइल बांधते ही थे। अल्लाह फरमाता है कि उससे बड़ा जालिम कौन होगा जो अल्लाह पर झूठ बांधे। और ऐसा झूठ वह हुआ युद्ध, हालांकि वो
अच्छा ऐसे ही तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जब आप दावत देते थे तो यहूदी और ईसाई दोनों मिलकर यही कहते थे कि देखो हम हक पर हैं, यहूदी कहते कि हम हक पर हैं, ईसाई कहते, नसारा कहते हम हक पर हैं, और दोनों क्या कहते कि जी हम नहीं इस्लाम ला सकते, हमारी मजबूरी है, हमारे नबी ने हमसे वादा लिया था कि हम ईमान ना लाएं। वह युद्ध हालांकि अच्छा अल्लाह का वादा और नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसकी तरफ बुला रहे हैं, अल्लाह की तरफ बुला रहे हैं, तो फिर अल्लाह पर झूठ बांध कर वो उसी से भागते। यही बात फरमाई कि वह हुआ हालांकि वो यानी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम युदा वो बुलाता है, बुलाया जाता है इलल इस्लाम, इस्लाम की तरफ, हालांकि वो इस्लाम की तरफ बुलाता है और बुलाया आने की दावत देता है, दिया जाता है। वल्लाहु ला यहदिल कौम अज़्ज़ालिमीन, हाँ यानी हालांकि वह हुआ और वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो जो बुलाया जाता है, जिसको बुला रहा है तो किसकी तरफ बुलाया जा रहा है, इलल इस्लाम, गोया इलल्लाह, इस्लाम की तरफ दावत दी जा रही है, जैसे कि ना दावत दी जा रही है, युदा वो हुआ युदा इलल इस्लाम, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बुला रहे हैं उस शख्स से बड़ा जालिम कौन होगा जो अल्लाह पर झूठ बांधते, बुलाने वाले नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिसको बुलाया जा रहा है वो शख्स है। आप सही समझ रही हैं कि जिसको बुलाया जा रहा है वह युदा इलल इस्लाम, अच्छा बुलाने वाले नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और जिसको बुलाया जा रहा है, जिस तरफ बुलाया जा रहा है वो अल्लाह और इस्लाम, जिसकी बात हो रही है, मन अज़लम, मन अज़लम, बिल्कुल सही। तो वो जालिम वही ठहरा जिसको बुलाया जा रहा है और वो इनकार करता है। वल्लाहु ला यहदिल कौम अज़्ज़ालिमीन, और अल्लाह नहीं हिदायत देता जालिम कौम को। युरीदून लियुत्फिउ नूर अल्लाह, वो चाहते हैं कि अल्लाह का नूर बुझा दें, भी अफवाहिहिम अपने मुँह से, वल्लाहु मुतिम्मु नूरी, जबकि अल्लाह पूरा करने वाला है अपने नूर को। अल्लाह का नूर क्या है, कुरान। मुख्तलिफ़ मकामात पर इसकी ताईद मिलती है कि वलाकिन जालनाहु नूरा, कुरान के लिए फरमाया कि हमने इसको क्या बनाया, नूर। अल्यौम अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम निअमती व अतममतु अलैकुम निअमती, अतममतु मैंने मुकम्मल की तुम पर अपनी नेमत, यानी कुरान, अतमम अतमम तमाम से, कुरान के लिए इतमाम का ही लफ्ज़ आया है, जैसे यहाँ मुतिम्मु नूरी, अपने नूर को मुकम्मल करने वाला, वहाँ भी अतममतु अलैकुम निअमती, दीन के लिए तकमील का लफ्ज़ आया है, अल्यौम अकमलतु लकुम दीनकुम, और कुरान के लिए वो पूरी शरीयत हो गई, और ये कुरान के लिए लफ्ज़ इस्तेमाल किया इतमाम, मुतिम्मु नूरी और अतममतु अलैकुम निअमती, वलौ करिहल काफिरून, अगर चे काफिर ना पसंद करें। फिर यहाँ अगर आप ज़माने नज़ूल देखें, ग़ज़वे उहद ज़माने नज़ूल है, उस वक़्त ज़ाहिरी हालत क्या थी, ज़वाल था, शिकस्त थी, कमज़ोरी थी, उस वक़्त ऐलान क्या हो रहा है, इतना बड़ा ख़्वाब दिखाया जा रहा है कि ये तो बुझाना चाहते हैं, और वो ऐसे ही कहते थे, उन्होंने कहा ये बस इनका जो है ना ये अप टू 90% मुसलमान ख़त्म हो गए हैं, बस अब एक जंग का और एक जंग के ज़्यादा से ज़्यादा मुकम्मल ख़त्म हो जाएंगे। एक तो ये बात ज़माने नज़ूल के अतबार से देखें, दूसरा यहूदी इंतहाई बुज़दिल कौम है, कल भी और आज भी, जैसे आप सूरह अल-हश्र में आपने पढ़ा कि वो अपने मिन वराइ जुदुर, अपने किलों के पीछे से वो हमले करते थे, मैदान में ना आए, ना ही मतलब औरतों की तरह। तो ये इंतहाई यहाँ इस आयत से उनकी बुजदिली भी बताई जा रही है कि हाथ नहीं उठा सकते, पेशकदमी नहीं कर सकते, बस फूंकों से कोशिश करते रहेंगे, और अल्लाह इनकी कोशिश को नाकाम बनाएगा। ये उस वक़्त गोया कुरान का ये मौजज़ा है कि उस वक़्त ये बिशारा दी गई जब फतेह मक्का भी बहुत दूर था, सोच भी नहीं सकते थे कि इस कदर और इतनी जल्दी, ग़ज़वे उहद के बाद चंद मार किए हुए और फतेह मक्का, टोटल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 10 साल ही रहे, इतने कम अरसे में इतनी बड़ी फतह, और उस वक़्त जब मतलब ज़ीरो से, हालत ज़ीरो से इतनी बड़ी बिशारत दी गई,
तो सुभान अल्लाह, ये कुरान का मौजज़ा है कि वाकई ये बिशारत और ये मौजज़ा सच्चा हुआ। वलव करिहल काफिर। अच्छा, ये जो आयत है इसी से जो मौलाना ज़फ़र अली हाली हैं जिनकी शेर व शायरी बहुत चलती है, अच्छा तो उनका शेर है, नूर ए खुदा है कुफ्र पे खंदजन, फूकों से ये चिराग बुझाया ना जाएगा। तो नूर ए खुदा है कुफ्र की हरकत पे खंदजन, फूकों से ये चिराग बुझाया ना जाएगा। ये जो फूकें मार रहे हैं अल्लाह इसको मुकम्मल ही करेगा। युरीदून अलियुत, इसी आयत से उन्होंने ये अपना एक मजमून अखज़ किया है इस शेर का। हुवल्लज़ी अरसला रसूलहु बिलहुदा, वो वही ज़ात है जिसने भेजा अपने रसूल को बिलहुदा हिदायत के साथ, वदीनिल हक और दीन हक के साथ, लियुज़हिरहु अलद्दीन कुल्लिह, ताकि वो गालिब करे इसको तमाम अदियान पर। और गलबा मिला, वलव करिहल मुशरिकून, अगरचे ना पसंद करें मुशरिक। ये आयत है आयत नंबर 9 जो इस पूरी सूरत का गोया दिल है। जैसे तस्बीह होती है ना, सूरत में मुसब्बिहात है, तो तस्बीह में एक दरमियान में एक मोटा दाना होता है, छोटे छोटे दाने दाएँ आख शुरू से आखिर तक, तो ये तमाम ये जो हैं इसके शुरू और आखिर छोटे दाने, और ये गोया इसका अमूद है, सतून है, कल्ब है, इसका असल मकसद पैगाम के दीन का मकसद क्या है, अल इस्लाम यालू वला जुला अलैह, इस्लाम गालिब होने के लिए आया है मगलूब होने के लिए नहीं। गलबा और फतह मुसलमानों का इंतज़ार कर रही है, सिर्फ इत्तेहाद और इत्तेफाक की ज़रूरत है, आपस में सफ़बंदी की। वही युकातिलू नफ़ी सबीलिही सफ़ा कअन्नहुम बुनियानुम मरसूस, हैं तो हम अल्लाह ही के ख़ास बंदे, मगर मोहब्बत कब अल्लाह की उतरेगी, जब हम में इत्तेफाक आएगा। इस वक्त अरबों से मुसलमान, अरबों की तादाद में दुनिया का वाहिद मज़हब इस्लाम ही है कि जिसकी सबसे ज़्यादा फॉलोइंग है, बाकी किसी मज़हब की इतनी फॉलोइंग नहीं है, इतने फॉलोअर्स नहीं हैं, लेकिन उसके बावजूद हम कमज़ोर हैं, इसलिए कि दिलों पर जंग लग चुका है इख्तलाफ। बिल्कुल ऐसे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मशहूर हदीस है, आपने फरमाया कि तुम ऐसे हो जाओगे जो जैसे भूखों के सामने खाना रखा जाए, एक वक्त आएगा तुम ऐसे होगे कि सब तुम पर खाने के लिए टूट पड़ेंगे, तुम्हारी हैसियत एक तर लुकमे की होगी कि सब भूखे जानवरों की तरह तुम पर टूट पड़ेंगे। सहाबा ने कहा कि नबी क्या हम उस वक़्त थोड़े होंगे, अमीन किल्लत या रसूल अल्लाह, कि नबी क्या हम उस वक़्त तादाद में थोड़े होंगे इस वजह से ऐसा होगा। आपने फरमाया नहीं, तादाद में ज़्यादा होंगे, मगर मिन वाहनिन, आपने वहाँ वाहन का लफ्ज़ यूज़ किया कि वो तुम्हारी इख्तलाफ की वजह से, दिलों पर जंग लगने की वजह से ऐसा होगा। अल्लाहुम्मा वफ़िक़ना लिमा तुहिब्बु व तर्ज़ा, रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम, व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम। इंशाल्लाह नेक्स्ट सेशन में यहाँ आयत नंबर 10 से आगाज़ करेंगे।